दोस्तों, आज मैं आपको अपने इस वीडियो में खांसी के बारे में बताऊंगा। खांसी भी 3 प्रकार की होती है। एक सूखी खांसी, एक वो खांसी जिसमें खांसते हुए बलगम भी साथ में आती है, और तीसरी काली खांसी। सूखी खांसी तो कई लोगों को तो डस्ट से भी हो जाती है, धूल मिट्टी से भी हो जाती है। और जो बलगम वाली खांसी है वो भी आती है। आपको करना सिर्फ इतना है कि आपको 10 ग्राम फिटकरी लेनी है। फिटकरी आपको किसी भी पंसारी की दुकान से या किसी भी किराने की दुकान से मिल जाएगी। और 10 ग्राम ही चीनी लेनी है, पुरानी चीनी लेनी है। फिटकरी को, इस 10 ग्राम फिटकरी को तवे पे रख के थोड़ा सा भून लीजिए, थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। जब ये गर्म हो जाए नीचे उतार के ठंडा कर लीजिए। फिर चीनी और फिटकरी को दोनों को आपस में मिलाकर इनको पीस लीजिए, इनका चूरा बना लीजिए। बस चूरा बन गया, आपकी दवा तैयार है। आपको करना सिर्फ इतना है कि उस चूरे में से एक चुटकी चूरा लिया और कागज़ पे रख के आपको पुड़िया बना ली। आपको सिर्फ 14 पुड़ियाँ बनानी हैं, 14, ना 15, ना 16, ना 13। आपने ये नहीं देखना कि इस पुड़िया में दवाई थोड़ी ज़्यादा चलेगी, इसमें कम चलेगी, उससे कोई फ़र्क नहीं। जिस आदमी को सूखी खांसी आती है, खांसते हुए बलगम नहीं आती, उस आदमी को ये पुड़ियाँ दिन में 3 पुड़िया ठंडे नॉर्मल पानी के साथ, गड़े के पानी के साथ दे दीजिए। और जिस आदमी को खांसते हुए बलगम साथ में आती है, उसको यही 3 पुड़ियाँ गुनगुने दूध के साथ दे दीजिए। यकीन मानिए कि आपकी पुड़ियाँ ख़त्म नहीं होंगी, लेकिन आपकी खांसी ख़त्म हो जाएगी। और भगवान ने चाहा तो ज़िंदगी में दोबारा नहीं होगी। हाँ, कभी खांसी जुकाम हो जाए तो वो बात अलग है, लेकिन इससे दोबारा ये दवाई खाने से दोबारा खांसी नहीं होगी जो होती थी। अब आपको इसके साथ मैं एक टोटका भी बताता हूँ। जिस भी आदमी को खांसी होती है, आप उसको बोलिए कि जितना ज़्यादा हो सके और जितनी बार हो सके दिन में आईना देखे। आईना देखने से भी खांसते हुए व्यक्ति को आराम मिलता है, खांसी में आराम मिलता है ना? कितनी अजीब बात, लेकिन कारगर है। इस्तेमाल कीजिए या आजमा कर देख लीजिए। बाकी दोस्तों, एक प्रार्थना है, अगर आपको मेरी बताई हुई बातें अच्छी या ठीक लग रही हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये बातें आगे अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर कीजिए, ताकि इन छोटी छोटी बातों से किसी न किसी का भला हो। और हाँ, आपको किस चीज़ के ऊपर, किसके लिए आपको मेरा, किस बीमारी के ऊपर आपको मेरा अगला वीडियो चाहिए, आप मेरे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर दीजिए। अगर कोई आदमी मेरे से कांटेक्ट करना चाहता है, वो मेरे कमेंट बॉक्स में अपना मैसेज छोड़ दे, अपना फ़ोन नंबर छोड़ दे, मैं खुद ही उसके साथ कांटेक्ट कर लूँगा। धन्यवाद।